वेलकम टू यूट्यूब चैनल सिविल सर्विस एजुकेशन, जहां आपको यूपीएससी के अंदर सिविल सर्विस एग्जामिनेशंस रिलेटेड करंट अफेयर्स और भी बहुत कुछ मिलेंगे। आज का हमारा टॉपिक है करंट अफेयर्स ऑफ 6 जुलाई 2021। वीडियो के आखिर में एक मोटिवेशनल कोट भी दिया गया, जब जरूर देखें, जो आपके फ्यूचर को ब्राइट और गोल्स को अचीव करने में हेल्प करेगी। पहला पॉइंट, कोविन मेड ओपन सोर्स। India is making its digital platform for COVID-19 vaccination drive, CoWIN, open source for all countries to access, adapt, and use. This is perhaps the first time that any country is making a software platform developed by its public sector open for the world. So, इंडिया में जो कोविड-19 वैक्सीनेशन जो ड्राइव के लिए आपको जहां रजिस्ट्रेशन करना पड़ता था, जो वेबसाइट था, वो है कोविन ऐप। तो वो जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है, अब वो पूरे वर्ल्ड के लिए ओपन हो चुका है, उसे ओपन सोर्स कर दिया गया। मतलब वर्ल्ड के कोई भी कंट्रीज कोविन डिजिटल प्लेटफॉर्म को यूज कर सकती है एक्सेस करने के लिए, अडेप्ट करने के लिए और यूज करने के लिए अपने अपने हिसाब से। मतलब अगर वो जिस तरीके से चाहे उस तरीके से उस लोकेलिटी में वो कोविन वेबसाइट को यूज कर सकती है। और ये पहली बार किसी कंट्री ने एक ऐसा सॉफ्टवेयर प्लेटफॉर्म बनाया है, डेवलप किया है, वो भी अपने पब्लिक सेक्टर के जरिए, जो अब पूरे वर्ल्ड के लिए ओपन है, पूरे वर्ल्ड यूज कर सकती है। इंडिया हैज एडमिनिस्टर्ड ओवर 350 मिलियन डोजेज ऑफ वैक्सीन थ्रू दिस प्लेटफॉर्म सो फार। और ये प्लेटफॉर्म के जरिए इंडिया ने अब तक 350 मिलियन डोजेज ऑफ वैक्सीन जो है वो एडमिनिस्टर किया है। नेक्स्ट, facial recognition used to verify jab beneficiaries. Even though the Ministry of Health and Family Welfare admitted in a recent RTI query response to the use of facial recognition technology for the online verification of beneficiaries at vaccination center, it failed to provide any legislative or legal order that authorized the use of such technology. So, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर ने एडमिट किया कि आरटीआई क्वेरी में उन लोगों ने एडमिट किया कि वो लोग फेस रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी यूज कर सकते हैं ऑनलाइन वेरिफिकेशन के लिए बेनिफिशियरीज का। मतलब जो जो वैक्सीनेशन के लिए बेनिफिशियरीज है, जिनको वैक्सीनेशन चाहिए, वो जब रजिस्टर करेंगे तो उसको वेरीफाई करने के लिए फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी यूज किया जाएगा। ये मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर ने एडमिट किया कि वो लोग चाहते हैं कि ऐसा यूज करना, लेकिन अभी भी उनको कोई लीगल ऑर्डर या फिर लेजिस्लेटिव ऑर्डर नहीं मिला है इस टेक्नोलॉजी को यूज करने के लिए। नेक्स्ट, सर्वे ऑफ क्लास 3 स्टूडेंट्स टू सेट बेस लाइन फॉर लिटरेसी गोल्स। द सेंटर्स नेशनल इनिशिएटिव फॉर प्रोफिशिएंसी इन रीडिंग विद अंडरस्टैंडिंग एंड numeracy Nipun Bharat mission has set a goal that by 2026-27 every class 3 child should be able to read with understanding at the rate of at least 60 words per minute, be able to read and write numbers up to 9999 and solve simple multiplication problems. So सेंटर का एक मिशन था जिसका नाम है निपुण भारत मिशन। निपुण का फुल फॉर्म है नेशनल इनिशिएटिव फॉर प्रोफिशिएंसी इन रीडिंग विद अंडरस्टैंडिंग एंड न्यूमरेसी। सो ये जो मिशन है, इसके तहत सेंटर ने कहा कि 2026-27 तक पूरे इंडिया में क्लास 3 के जितने भी बच्चे हैं वो लोग समझ के साथ 60 वर्ड्स पर मिनट तक पढ़ पाएंगे। मतलब ऐसा बहुत बार देखा गया है कि क्लास 3 के चिल्ड्रन हो या फिर क्लास 5, 6, 7 के हो, वो लोग रीड नहीं कर सकते। जब उनको रीडिंग करने को कहा जाता है तो वो रीड नहीं कर सकते। या ऐसे भी देखा गया है कि जिसको रीड करने को आता है लेकिन वो समझ नहीं सकते कि वो क्या रीड कर रहे हैं। तो ये जो लैकिंग है एजुकेशन का, कहा जा रहा है कि 2026-27 तक हर एक क्लास 3 चिल्ड्रन, जितने बच्चे होंगे क्लास 3 के, वो 60 वर्ड्स पर मिनट रीड कर पाएंगे। और सिर्फ रीडिंग नहीं, वो रीड करते करते उसे समझ भी पाएंगे। इस तरीके से एजुकेशन दिया जाएगा। और ये भी कहा गया है कि 9999 तक का जो नंबर सिस्टम है उसे भी रीड कर पाएंगे, उसे लिख भी पाएंगे। और छोटा छोटा जो सिंपल मल्टीप्लिकेशन प्रॉब्लम जो होती है उसे भी कर पाएंगे। सो इस तरीके का इनिशिएटिव लिया गया है एडुकेशन के लिए, ताकि जो बच्चे हैं वो ठीक तरीके से एडुकेट हो पाए और सही समझ के पढ़ लिख पाए। फॉर दिस पर्पस 2,688 crore rupees has been set aside under the existing Samagra Shiksha scheme for 2021-22. तो 2021-22 के समग्र शिक्षा स्कीम जो है उसके अंदर में ये 2,688 करोड़ रुपीस जो है उसे रखा गया है ये यूज करने के लिए, निपुण मिशन के लिए। नेक्स्ट,
Cities along rivers urged to include conservation plans. Cities situated on river banks will have to incorporate river conservation plans when they prepared their master plans, says a policy document from the National Mission for Clean Ganga. So नेशनल मिशन फॉर क्लीन गंगा के डॉक्यूमेंट में ये कहा गया है, पॉलिसी दिया गया है कि जो भी रिवर गंगा किसी रिवर गंगे के पास रिवर बैंक में जो भी सिटीज़ है, उन सिटीज़ को ये काम दिया जाता है कि आप लोग एक कंजर्वेशन प्लान तैयार करें. जब भी आप लोग अपने सिटी के लिए मास्टर प्लान तैयार कर रहे हो, उसके साथ साथ एक रिवर कंजर्वेशन प्लान भी उसमें शामिल किया जाए ताकि हम लोग रिवर को जो है वो बचा सके. The guide document, while spelling out provisions in the national water policy that emphasizes the need of such plans, so also says that these river-sensitive plans must be practical and consider questions of encroachment and land ownership. और ये भी देखना चाहिए कि वो इनरोच किस तरीके से किया जा रहा है. मतलब इन शॉर्ट अगर कहा जाए तो अगर आप एक मास्टर प्लान बना रहे हो तो उसमें जो रिवर प्लान है उसको भी शामिल किया जाए, क्योंकि रिवर गंगा को हमें क्लीन रखना है, हमें हमेशा उसको देखभाल करते रहना है. नेक्स्ट, CBSE to cut syllabus, hold board exams in November and April. With continuing school closures and examination disruption due to COVID-19, the Central Board of Secondary Education has issued a new assessment scheme for class 10 and 12 students this year. So, COVID-19 की वजह से इस साल का जो एग्जामिनेशन था CBSE का वो कैंसिल हो चुका है और सबको क्लास 10, 11 और 12 के इंटरनल एंड फाइनल मार्क्स के आधार पे इवैल्यूएशन किया जाएगा. सो ये अब ऐसा अब दोबारा ना हो, इसलिए एक नया असेसमेंट स्कीम तैयार किया जा रहा है क्लास 10 और क्लास 12 स्टूडेंट्स के लिए. इन 2021-22 इस साल इट विल रिड्यूस द सिलेबस. 2021-22 सेशन के लिए जो सिलेबस है उसे रिड्यूस कर दिया जाएगा. बोर्ड एग्जाम जो है, बोर्ड एग्जामिनेशन जो है वो ईयर में 2 बार ली जाएगी. एक नवंबर में ली जाएगी और एक अप्रैल में ली जाएगी. मतलब जो एक फाइनल बोर्ड एग्जाम होता था अप्रैल में, वो अब 2 बार लिया जाएगा, नवंबर और अप्रैल में. तो सिलेबस को क्या किया गया है, सिलेबस को कम कर दिया गया है ताकि 2 बार ली जा सके और अलग अलग फॉर्मेट में ली जाएगी. ताकि इससे क्या होगा, इससे जो इंटरनल असेसमेंट स्कोर है उसे भी ठीक तरीके से रिकॉर्ड किया जाएगा. और जब साल खत्म होगी, जब जो ईयर एंडिंग होगा, स्कूल एंडिंग का ईयर एंडिंग जब होगा, तब उनके पास बहुत कुछ रहेगा मार्क्स असेस करने के लिए, इवैल्यूएट करने के लिए. तो 2 एग्जाम भी रहेंगे, उसके साथ इंटरनल भी रहेगा. तो इस तरीके से वो लोग इजीली मार्क इवैल्यूएशन कर सकते हैं. फिर उनको क्लास 10, क्लास 11 पे जाना नहीं पड़ेगा. नेक्स्ट, ONORC schemes in Delhi, Bengal soon. Delhi and West Bengal are expected to roll out the One Nation, One Ration card scheme by the end of the month, while Chhattisgarh is still in the process of acquiring the necessary devices, according to Food Secretary Sudhanshu Pandey. So, फूड सेक्रेटरी सुधांशु पांडे की तरफ से कहा गया है कि दिल्ली और वेस्ट बंगाल में वन नेशन वन राशन कार्ड जो स्कीम है वो एंड ऑफ मंथ तक लागू हो जाएगी. और छत्तीसगढ़ में भी अभी जो नेसेसरी डिवाइसेस है उसको अक्वायर किया जाएगा, उसके बाद वहां पे भी इसे लागू किया जाएगा. नेक्स्ट, ट्राइबल राइट एक्टिविस्ट फादर स्टैन स्वामी डाइज इन मुंबई हॉस्पिटल. Tribal rights activist Father Stan Swami, 84, who was an accused in the Bhima Koregaon caste violence case, passed away on Monday afternoon, the Bombay High Court was told. So tribal right activist जो थे Father Stan Swami, और उनको अक्यूज किया गया था भीमा कोरेगांव कास्ट वायलेंस केस में. उसके तहत उनको जेल भी किया गया था और वो जेल में 84 ईयर्स की वजह जब वो पास्ट अवे हो गए, मारे गए मंडे आफ्टरनून को. नेक्स्ट, services shrink most since July. India's services sector shrank the most last month since July 2020, with the survey-based IHS Market Purchasing Managers Index for service at 41.2%. So इंडिया का सर्विस सेक्टर जो है वो लास्ट ईयर के जुलाई 2020 के बाद से बहुत ज़्यादा श्रैंक कर चुका है और लास्ट मंथ से भी मई से भी श्रैंक कर चुका है. सो अगर देखा जाए सर्वे जो IHS मार्केट PMI इंडेक्स से जो किया जाता है वो 41.2 पॉइंट दिखा रहा है, जो कि लास्ट मई में जो था, मई में था 46.4%. सो मई से देखा जा रहा है कि जून में बहुत ज़्यादा गिर चुका है. तो ये 46.2% से 41.2% तक गिर चुका है. तो
A reading above 50 denotes expansion and 1 below is signifies contraction. So अगर 50 के ऊपर हो तो उसे expansion कहा जाता है, और अगर 50 से नीचे हो, अगर एक पॉइंट भी नीचे हो तो उसे contraction माना जाता है. सो यहाँ पे 41.2 हुआ है तो ये सर contraction माना जाएगा. Next, over 1,000 Afghan troops flee to Tajikistan. More than 1,000 Afghan troops fled to neighboring Tajikistan on Monday following clashes with the Taliban as the insurgents amassed momentum on the battlefield. So, Taliban ने अफगान के कुछ टेरिटरीज पे, कुछ डिस्ट्रिक्ट्स पे कब्जा कर चुके हैं, और वहां पे जो अफगान ट्रूप्स थे, अफगान के जो सोल्जर्स थे, वो लोग कहीं और भाग गए, और ज्यादातर जो है वो ताजिकिस्तान जो बॉर्डर है, नेबरिंग कंट्री है, वहां पे भाग चुके हैं. सो 1000 से ज्यादा अफगान ट्रूप्स जो है वो बॉर्डर क्रॉस करके ताजिकिस्तान पहुंच चुके हैं. ताजिकिस्तान नेशनल सिक्योरिटी कमिटी सेड 1037 अफगान गवर्नमेंट ट्रूप्स हैज फ्लेड इनटू द एक्स सोवियत कंट्री to save their lives after clashes with Taliban during the night. So ताजिकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी ने कंफर्म किया कि 1037 अफगान गवर्नमेंट ट्रूप्स जो है वो उनके कंट्री पे आ चुके हैं अपनी जान बचाने के लिए. Next, China wants to expand ties with Europe, Xi tells Macron and Merkel. Chinese President Xi Jinping on Monday told French President Emmanuel Macron and German Chancellor Angela Merkel he hoped China and Europe would expand cooperation to better respond in global challenges, state broadcaster CCTV reported. So, China के प्रेसिडेंट Xi Jinping ने फ्रेंच प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन और जर्मन चांसलर एंजेला मर्केल के साथ बातचीत की और कहा कि चाइना और यूरोप मिलके जो ग्लोबल चैलेंजेस है उसको बेटर तरीके से रिस्पॉन्स कर सकती है अगर वो लोग मिलके काम करें तो. इन अ 3-way वीडियो कॉल मिस्टर जी ऑल्सो expressed the hope that Europeans can play a more active role in international affairs, achieve strategic independence and offer a fair, transparent and unbiased environment for Chinese companies. So, उन्होंने ये भी कहा कि यूरोपियन जो है वो इंटरनेशनल अफेयर्स में और भी ज्यादा एक्टिव रोल प्ले करे, इंडिपेंडेंटली स्ट्रेटेजी को अचीव करे और फेयर, ट्रांसपेरेंट और अनबायस्ड एनवायरनमेंट तैयार करे चाइनीज कंपनीज के लिए, क्योंकि यूरोपियन कंट्रीज जो चाइनीज कंपनीज का अगेंस्ट या चाइना का अगेंस्ट है, ज्यादातर वो लोग अमेरिका को फॉलो करते हैं. इस वजह से वो लोग चाइना के अगेंस्ट जा रहे हैं, क्योंकि अमेरिका एक वर्ल्ड सुपर पावर है और उनके साथ काम करना है तो चाइना के अगेंस्ट जाना पड़ेगा. सो इस वजह से चाइना के प्रेसिडेंट ने कहा कि हमारे साथ चाइनीज कंपनीज को फेयर, ट्रांसपेरेंट और अनबायस एनवायरनमेंट दिया जाए काम करने के लिए, और एक साथ मिलके जो ग्लोबल चैलेंजेस है उसको अच्छे तरीके से हम लोग तो सब मिलके काम करेंगे तो वो एक बेटर वर्ल्ड हो सकता है. इंटरनेशनल अफेयर्स जो है वो और भी ज्यादा एक्टिव हो सकता है और भी बेटर हो सकता है. एंड नेक्स्ट इज इंपॉर्टेंट डेज, और 6 जुलाई का इंपॉर्टेंट डे है वर्ल्ड जूनोसिस डे. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज टुडेस कोट, और आज का मोटिवेशनल कोट है हैप्पी आर दोज हु टेक लाइफ डे बाय डे, कंप्लेन वेरी लिटिल एंड आर थैंकफुल फॉर द स्मॉल थिंग्स इन लाइफ. तो सबसे ज्यादा हैप्पी कौन होता है? हाँ, वो तो होता है जो सक्सेसफुल बनता है लाइफ में, लेकिन उससे ज्यादा हैप्पी आपको तब मिलेगा, हैप्पीनेस तब मिलेगा जब आप डे बाय डे लाइफ को ठीक तरीके से स्पेंड करोगे. आप फ्यूचर के बारे में ज्यादा सोचोगे नहीं, क्योंकि फ्यूचर अच्छा होगा या बुरा होगा ये हमें भी नहीं पता. तो जो हमें नहीं पता उसके बारे में सोच के हमें वक्त जाया नहीं करना चाहिए. हमारा हैप्पीनेस को सैडनेस में नहीं बदलना चाहिए. डे बाय डे को लाइफ को स्पेंड करो, हर एक दिन को हैप्पी बनाओ, हर एक दिन को पॉजिटिव तरीके से आगे बढ़ाओ, हर एक दिन को पॉजिटिवली बिताओ, तब जाके अपनी लाइफ जो है वो हैप्पी रहेगी. बहुत कम कंप्लेन करो, क्योंकि हमें जो मिलता है वो बहुत लोगों को नहीं मिलता. तो जो मिलता है उससे हमें खुश होना चाहिए और उससे हमें थैंकफुल होना चाहिए कि हमें अपनी लाइफ में ये चीज जो है वो मिली है, क्योंकि बहुत लोग ऐसे हैं जिनको वो सिर्फ नसीब भी नहीं होती. तो हमें छोटी छोटी चीजों के लिए थैंकफुल होना चाहिए और कंप्लेन कम करना चाहिए, और जो अपनी लाइफ है उसे डे बाय डे लिव करना चाहिए. ये नहीं कि हम लोग फ्यूचर को सोचते हुए लिव करेंगे. हाँ, फ्यूचर के बारे में सोचो, लेकिन इतना भी नहीं कि आपके हैप्पीनेस को आपसे छीन ले. तो अपने लाइफ को ठीक से स्पेंड करो, सक्सेसफुल बनो और हैप्पीनेस को भी अपने साथ लेके चलो, तब जाके आपका लाइफ जो है वो और भी ज्यादा बेटर होगा. तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए. थैंक यू.